इंडियन आर्मी का बेस्ट अटैक हेलीकॉप्टर अपाचे हेलीकॉप्टर है, जो कि अमेरिका के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था। ये हवा से सतह मार करने वाली हाइड्रा 70 रॉकेट्स, हवा से हवा मार करने वाली खतरनाक मिसाइल से लैस है। इसमें M230 चैन गन भी है, जो 600 राउंड्स पर सेकंड फायर कर सकती है। अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है इसका रडार, जो कि हेलीकॉप्टर के मैन रोटर के ऊपर माउंट किया जाता है और इस रडार से एक साथ 120 एट टारगेट को ट्रैक कर सकते हैं और एक साथ 16 टारगेट को तबाह कर सकता है। इंडिया के पास इसके अभी तक 22 यूनिट है। वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।